हेलो गाइस, मेरा नाम आवेश है। मेरे यूट्यूब चैनल पे आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे पास मारुति इको B5 वाला ECM है। इसका कंप्लेन ये है कि इसका जो है ना कॉइल बार बार शॉर्ट हो जा रहा है। तो हमारे पास आया है, आज इसको हम देखते हैं। हमने इसको पहले सप्लाई लगा दिया है। अब इसको वोल्टेज दे के देखते हैं। ये हमने पावर सप्लाई ऑन किया, ये वोल्टेज लेने लगा, 100 एम्पेयरिंग लेने लगा, विच मीन्स ये वोल्टेज परफेक्ट ले रहा है। लेकिन बट यहाँ पर 5 वोल्ट बना रहा है, जो कि नहीं बनाना चाहिए। इधर पे 0.3 बनाना चाहिए और दूसरी जगह पे इधर भी 5 वोल्ट बना रहा है, इधर पे भी 500 वोल्ट कुछ बनाना चाहिए। विच मीन्स ये पावर आईसी जो है इसकी ख़राब है। इसको हम चेंज करते हैं, फिर उसके बाद आपको दिखाते हैं। ओके, ये पहले हम बंद कर देते और हमने इसको चेंज कर दिया है। अब हम इसको सप्लाई ऑन करते हैं। ये पावर सप्लाई ऑन किया, सप्लाई हमारा ऑन हो गया। अब इधर पे चेक करते हैं। पहले जो कि आप देख रहे थे 5 वोल्ट बना रहा था, अब देख रहे हैं 0.2 बना रहा है, विच मीन्स ये ओके हो गया। अब ये दूसरी वाली जगह पे हमारा 500 वोल्ट और ये भी परफेक्ट हो गया। ओके, ऐसी मोर इन्फॉर्मेशन वीडियो के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल। और कोई जानकारी के लिए ये दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। और किस चीज़ पे वीडियो चाहिए आप कमेंट हमको कर सकते हैं, हम उस चीज़ पे आपके लिए वीडियो बना देंगे।